नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल प्रोटोटाइप टू प्रोडक्ट में। आज हम जानेंगे शीट मेटल क्या होता है और इसका उपयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है। शीट मेटल धातु की एक पतली और फ्लैट शीट होती है जिसे अलग अलग आकार में काटकर, मोड़कर और प्रेस करके कई प्रकार के प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। आमतौर पर शीट मेटल स्टील, एल्यूमिनियम, कॉपर और ब्रास जैसी धातुओं से बनाया जाता है। शीट मेटल की मोटाई 0.2 mm से ज़्यादा और 6 mm से कम होती है, इसलिए इसे आसानी से कट, बेंड और फॉर्म किया जा सकता है। शीट मेटल का सबसे बड़ा उपयोग ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में होता है। कार की बॉडी, दरवाजे और कई पैनल शीट मेटल से बनाए जाते हैं। इसके अलावा फ्रिज, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव और कई घरेलू उपकरण भी शीट मेटल से बनाए जाते हैं। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि शीट मेटल क्या है और इसका उपयोग कहाँ होता है। अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड वीडियो जैसे शीट मेटल के प्रोसेस, ऑपरेशंस और मैन्युफैक्चरिंग के बारे में और सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल प्रोटोटाइप टू प्रोडक्ट को सब्सक्राइब करना न भूलें।